हेलो फ्रेंड्स। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी चीज़ बनाने वाली हूँ जो बहुत ही चटपटी और स्पाइसी है। और शाम के नाश्ते में चटपटा खाना किसे पसंद नहीं होता। तो चलिए बनाते हैं चटपटा स्नैक्स। ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो कुछ भी मैं आपको दिखा रही हूँ, इन्हीं सारी चीज़ों का मैं यूज़ करूँगी चटपटे स्नैक्स को बनाने में। ये है मिक्सचर स्पाइसी पोटैटो, जिसे मैंने खुद से बनाया है। ये बहुत ही चटपटी है। ये है चाट मसाला और ब्लैक सॉल्ट, लेमन जूस। ये है रोस्ट किया हुआ बादाम। अब आप सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स में डालोगे स्पाइसी पोटैटो को, क्यूकम्बर, खीरा, टोमेटो, कॉर्नफ्लेक्स भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये है निमकी, मिक्सचर, रोस्ट किया हुआ बादाम, अनियन जो बहुत ही बारीक कटी हुई होनी चाहिए, स्लाइस में कटी हुई कोकोनट, नारियल, ब्लैक सॉल्ट, चाट मसाला, ये भी घर में ही बना हुआ है। मिक्सचर आप और भी डाल सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। ये है लेमन जूस। इसे अच्छे से मिक्स करें। मिक्स ऑल इंग्रेडिएंट्स। अब लास्ट में आप कोरिएंडर एंड चिली डालेंगे। चिली आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अब आप इसे सर्व करेंगे। वैसे तो ये आप खुद के लिए भी बना सकते हैं और बहुत सारे लोगों के लिए भी बना सकते हैं। ये बहुत चटपटी और टेस्टी होती है। इसे आप सर्व कर सकते हैं, सर्व विद टी और कॉफ़ी। चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं, कॉफ़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये रेडी है आपके खाने के लिए। ये देखने में जितनी खूबसूरत लग रही है, खाने में उतनी ही स्वादिष्ट है। यमी एंड स्पाइसी, चटपटी। Please like and subscribe my channel for more snacks, tasty snacks.